व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज हम लोग Chegou a करने hora. वाले हैं Solta o som. ओनली शॉटगन चैलेंज। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज गाइस बस हम लोग शॉटगन चैलेंज करने वाले हैं, और आपको ऐसे और इंटरेस्टिंग चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो ये देखो हम लोग लॉबी में आ चुके हैं और हम लोग हमारी फेवरेट जगह पिक में उतरेंगे। चलो देखते हैं आज का गेम प्ले हमारा कैसा रहता है, बुया निकाल पाते या नहीं। अगर हमें ऐसा लगे कि हम लोग नहीं खेल पा रहे तो कोई और अच्छा तो मेरी टिप एंड ट्रिक्स में मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी ऑन करें। और अभी आप लोग चैनल के मजे लीजिए मतलब वीडियो में। अरे भाई, अरे भैया कितने बंदे आ रहे थे, हम लोग पहले ही ना टपक जाए बुआ। चलो देखते फिर भी हम लोग इस गेम को एकदम अच्छे तरीके से ओपी तरीके से बुया निकाल पाते हैं। मेरे को तो नहीं लगता ये गेम हमारा बुया निकलेगा, फिर विल मतलब फिर भी वी विल ट्राई अपनी। कोई बंदा अरे अरे यार शॉर्ट गन चाहिए मेरे को, बस इसको जब तक हाथ में रखता हुआ है शॉर्ट गन से ही खेलेगा। आप लोग टेंशन मत लीजिए। हाँ शॉर्ट गन गाइस वो कैसा चलेगा, हमें शॉर्ट गन आज मिलने वाली नहीं है यार। शॉर्ट गन मिल जाए ना हमारी लग जाएगी आज एकदम अच्छी तरीके से। भाग बेटा भाग, भाग मिलका भाग। मेरे को लग रहा है गाइस इस वाले घर में बंदे रहेंगे, मैं आपको 2000% बोलता हूँ इस घर में बंदे रहेंगे। एक नंबर हमारे पास कितने हैं, 6 है एक नंबर। हमें हमारे पेट ने वो दिया, क्या नाम है, ग्लू बॉल दिया। हमारे पास वो 6 है, अब लोग अभी जाके ग्लू बॉल, अब लोग शॉर्ट गन लेते। चलो एक सेकंड, इधर वो किधर है, इधर से दूर है गाइस, वो इधर है वो। अच्छा तो चलो ठीक है, और अभी कुछ कर भी नहीं सकते ना गाइस, हम लोग किसी बंदे को मार भी नहीं सकते। चलो हमारे पेट ने ग्लू बॉल तो दे चुका है, कोशिश करेंगे। मेरे को डर लग रही कोई बंदा बीच से मार ना दे मेरे को। जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन करें, जो लाल कलर का बटन है ना उसको गाइस तोड़ दो, दबा दबा के तोड़ दो उसको। और उसके बाद में घंटी का बटन भी रहेगा, उसको भी दबाओ गाइस। देखो टपका ना दे हमको, मेरे को तो वही डर है। हाँ इंटरेस्टिंग कोई है तो नहीं ना यार इधर, वरना कोई टपका देगा। मैं पहले बोलेगा पहली फुर्सत में निकल, कोई ज़रूरत नहीं हिंदुस्तान को तेरी। ऊपर बंदा तो नहीं है ये लॉबी सही लॉबी नहीं है भाई, मेरे को ऐसा लग रहा है कि हमें न्यू मैच शुरू करनी चाहिए। देख लो फिर भी आप। तो गाइस चलो हम लोग करते हैं, और ये जो आपकी आवाज़ आ रही ना वो सब आवाज़ का भी इग्नोर करें। ये शॉर्ट गन लेता हूँ, एक ये वाली शॉर्ट गन लेता हूँ, और एक शॉर्ट गन, अरे ये रही वो गन। चलो मेरे को पूछने चाहिए, अभी हम लोग चलते हैं। आवाज़ को इग्नोर करो गाइस, आप लोग आवाज़ को इग्नोर करो, आवाज़ इग्नोर हो जानी चाहिए। आप लोग का प्रो हमजा जब तक आपके साथ है, आप लोग दूसरी आवाज़ को सुन रहे क्यों है? आप लोग अपने प्रो हमजा की आवाज़ को सुनो ना, हम अज्जू भाई को भी फेल कर देंगे सपने में अपने। चलो अब बस वन टैप देंगे हम लोग सबको, क्या देंगे, वन टैप ओपी बोलते अज्जू भाई की चड्डी खोलते। अभी चलो अभी हम लोग बस रश गेम प्ले करेंगे। चलो एक नंबर एमओ, मैं सोचा कि ये छोड़ो, एक नंबर हमें जाने का नहीं है, हमारी लोकेशन मिल रही है। वो देखो वो रहा, फूटेगा करेगा ऐसे, नहीं फूटे। अबे यार 99+ हो गया गाइस, घर के अंदर भागो। हो गया 99+। वो देखो हमारा पेट क्या कर रहा है,
क्या यार लोचा हो गया गाइस इधर तो, ये देखो। अरे यार सही हो जा, सही हो जा, सही हो जा लोगों का। हाँ सही हो गया ना भिड़ू। चलो रश किया जाए, रश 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 रश। तो गाइस आपको मज़ा आ रही तो आप लोग लाइक करो यार, सब्सक्राइब करो चैनल को यार प्लीज़ गाइस। फिर मोटिवेशन मिलता है आप लोगों से अच्छे अच्छे चैनल बनाने का। ऐसा ना एक और एक चैनल उसको कोई लाइक सब्सक्राइब करता ही नहीं था, तो मैं दूसरा चैनल खोल लिया। अब ये वाले को सब्सक्राइब लाइक जो करना है करो गाइस, लेकिन करो। तो हम लोग जाकर रहे तो इतनी सारी बंदा दिखा, हेड पड़ा उसको, हेड पड़ा भाई, हेड पड़ा। वो ऊपर जाएगा या फिर उधर से निकलेगा। हमारे पास शॉर्ट गन तो इसके वजह से मैं फुल अभी रश नहीं कर पा रहा हूँ भाई। तू बैठ के खेलता है नुबड़ा, साला पबजी का लल्ला है क्या तू? बल्ला बैठ के कौन खेलता है वे? खड़े होके खेल कम से कम तू। मुझको ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं हेल्थ बढ़ानी चाहिए। डीजे आलो प्रो, वो तो गया। ऊपर चल के देखते हैं, कोई नुबड़े लोग कैंपिंग भी बहुत तरीके हैं ना गाइस। दिख तो कोई नहीं रहा है अभी तक गाइस। आपको मज़ा आ रहा है क्या? मेरे को आवाज़ सुनाई नहीं दी। हाँ मज़ा आ रहा है आपको तो लाइक करो वीडियो को, सब्सक्राइब करो चैनल को एंड हिट द बेल नोटिफिकेशन। अभी तक तो एक आइडिया है गाइस, एक आइडिया है मेरे पास ना। ये घर सेफ जोन के बाहर है, तो मेरे पास एक बहुत धांसू आइडिया है। उस घर में कोई बंदा है क्या? नहीं है। चलो वो घर भी जोन के बाहर है। मेरे पास एक धांसू आइडिया, वो आइडिया हम लोग करने वाले हैं। और आप लोग को डीजे आलो गिव अवे चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, हमारे कमेंट में स्कैम करो। जो भी हमारे कमेंट में स्कैम करेगा कि डीजे आलो, मैं उसको डीजे आलो पक्का दूंगा, मेरी ज़बान है ये। और जिसके पास डीजे आलो नहीं है, जब तक आप लोग बताओ क्या करो। बहुत आसान सिंपल है। इन्हेलर्स साथ में रखो। इन्हेलर्स डीजे आलो से भी ज़्यादा अच्छा काम करता है। आपको डीजे आलो लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर आपको इन्हेलर चलाने आता है तो अच्छे से। डीजे आलो से भी ज़्यादा अच्छा अपना इन्हेलर है। देखो मेरे पास डीजे आलो की फ्री में तो कितने सारे इन्हेलर ले रहा हूँ। तो चलो हम लोग सेफ जोन में है भाई। कोई कितना मारना मत बेटा, ऐसा तुम लोग की छोड़ूंगा ना मैं। गाइस आपको चैनल तो अच्छा लग रहा है ना, बिकॉज वी लव यू गाइस, वी लव यू। और मेरा एक भाई का भी चैनल है। छोड़ो ये देखो, इधर से कोई ना कोई तो आएगा और जाएगा, इसके वजह से मैंने उधर लैंड वाइन लगा दिया। अब इधर से जो भी आएगा जाएगा वो ये वाला गाना गाएगा। मेरे बंदा दिखा था मेरे को, बंदा दिखा है। आपको दिखा क्या नहीं दिखा वो मैं नहीं जानता। वो देखो वो तो गाइस मैं क्या करूँ अभी? बॉम्ब फेंकता हूँ। अरे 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 भाई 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 आराम से भाई आराम से। अरे कहाँ से मारा? अरे हाँ सॉरी। इसके बाद तो यार ये वाली गन जो है ना, ये वाली स्नाइपर, ये मेरे को बिल्कुल नहीं पसंद गाइस। ये स्कैम कर देती है। ये तो लीगल है क्या यार? हटो। एल लग गए गाइस हमारे तो ये वीडियो आपको पसंद आई रहेगी तो उसको लाइक सब्सक्राइब जरूर करना गाइस। तो मिलते हैं अब हम लोग अपनी अगली वीडियो में एकदम अच्छे कंटेंट के साथ।